अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज के इस वीडियो में यहाँ ठंडी हवा चल रही है। ठंडी हवा चलते हुए ये जो जहाज होते हैं इनको चलाने के लिए बहुत बेस्ट मौसम होती है ठंडी हवा। और अभी आपको सिखाने वाला हूँ ये जहाज ठंडी हवा कैसे चलाते हैं। आपको पहले यहाँ 4 फिंगर्स के विंग्स के नीचे पकड़ने होंगे और जो आपका थंब है वो भी इसके नीचे पकड़ना होगा। फिर आपको ऐसे फेंकना है।